समय था नेपाल में खुशियाँ और पल था, और ये एक समय आया, ये सब कुछ नष्ट हो गया। आप लोग ये वीडियो देखो, उसके बाद मैं बता। है सुना ये पूरी धरती मुझे घर बुलाता है कहाँ रे तू है खुदा। चुके होंगे और मैं बताता हूँ, सारा मेडिसिन गया है और खाने के लिए कुछ चीज गया है और सबको वहाँ बचाया जा रहा है। सुनने में कुछ तबाह हो गया। और गाइज, ऐसा वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं अगले व्लॉग में। जय हिंद, जय भारत।